हेलो फ्रेंड्स। आज ये आईबॉल का 2.1 होम थिएटर आया हमारे पास में। इसका नाम है तरंग। तो इसमें प्रॉब्लम क्या है वो आइए आपको चेक करा देते हैं। ये देखिए हमने पावर ऑन किया और ये नॉइज़ चालू हो गया इसका। आप इसको कोई भी मोड पे रखो, इसमें ये नॉइज़ आती रहती है। इसमें यही प्रॉब्लम है। तो ये प्रॉब्लम को ढूंढने के लिए आइए अब हम इसको खोल लेते हैं। इसको खोलने के लिए इसके ये जो साइड के सारे स्क्रू है, इसको एक एक करके निकाल लेना है आराम से। और उसके बाद ये जो सॉकेट है ये भी निकाल लेना है। ये सारे स्क्रू खुलने के बाद में इसका जो ये पीछे का जो वायर है, देखिए ये मेन वायर को पकड़ के पीछे की तरफ खींचना है तो ये आसानी से निकल जाता है। ज़्यादा ताकत नहीं लगानी, आराम से निकल जाता है। अभी देखिए ये हमारा होम थिएटर खुल चुका है। इसकी जो प्रॉब्लम है वो हमने पहले से ही ढूंढ ली है। इसकी जो ये बीच में आईसी लगी हुई है, इसका नंबर है TDA 2030। ये ख़राब है। तो आइए हम इसकी आईसी निकाल लेते हैं। ये जो आईसी है इसको ये डीसोल्ड पंप के मदद से निकालना पड़ता है, क्योंकि इसका जो सोल्डर है वो आसानी से निकलता नहीं है। तो एक एक पिन को आराम आराम से ऐसे आयरन लगा लगा के ये डीसोल्ड पंप से खींच खींच के निकालना है। और जब ये सारी पिन इसकी ओपन हो जाएगी तो इसके पीछे एक स्क्रू लगा रहता है, उसको खोल लेना है और उसके बाद में ये आईसी को पीछे से खींच के निकाल लेना है। अभी जैसे इसकी सारी पिन हमने निकाल ली है, तो देखिए ये आईसी हमने पीछे निकाल ली है और हमने अभी नई आईसी भी लाई है। तो हम इसको हटा के और नई वाली जो आईसी है वो इसमें लगा देंगे। इसकी पिन जो है कभी कभी थोड़ा 19-20 हो जाती है, तो उसको सही करके आराम से लगा लेना है। वो उसके होल से मैच नहीं होती है। उसके बाद में आईसी लगाने के बाद जो इसका स्क्रू था उसको आपको टाइट कर लेना है वापस से। स्क्रू के ऊपर ध्यान दीजिएगा, उसके वजह से प्रॉब्लम हो जाती है, आईसी ख़राब हो जाती है अगर आईसी हीटसिंक से टच नहीं हो तो। अभी इसकी जितनी पिन हमने ओपन की थी उसको हम वापस से सोल्डर मार देंगे। सारी पिन को बराबर से सोल्डर मारना है, बीच में कोई पिन आपस में टच नहीं होनी चाहिए। देखिए अभी हमने ये सारे पिन को आराम आराम से सोल्डर कर लिया है। तो आइए अभी हम इसको टेस्ट कर लेते हैं। तो अगर आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगा तो इसको लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें और कमेंट करें और बेल आइकन दबाएंगे तो ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो आपको मिलते रहेंगे। तो जैसा कि अभी हम इसके सारे स्क्रू लगा लेते हैं। और ये हमने इसका प्लग लगा दिया है और इसको हमने चालू भी कर लिया है। तो देखिए अभी ये हमारा होम थिएटर में से कोई नॉइज़ नहीं आ रहा है। अभी हम इसको ब्लूटूथ से कनेक्ट कर लेते हैं। ये हमारा फ़ोन अभी कनेक्ट कर लिया ब्लूटूथ से। देखिए अभी हम गाना प्ले करते हैं। Baby, is the game over?